सारी लड़कियां हैं यार। और उसके ठीक पीछे अभियंता का फॉर्मेशन। आज हर विपदा से लड़ रहा है भारत, नए नए आसमान छू रहा है भारत, आज विश्व दृष्टि का परिवर्तन है भारत। और गाड़ी तीसरी सर्विस मांग रही है। सीमा पर बेटा सारी नई गाड़ी है। जरा भी करूंगी नहीं, दुश्मन से भिड़ जाऊंगी, समता का समझाऊंगी, शांति सुधा बरसाऊंगी, अजय देवगन ज्योति जल रही, मशाल संग बल रही, और क्या बात है यार। वो खड़ी होगी उसपे धुन निकल रही है, नारी प्रबल रही, अबे इनको डर नहीं लगता। अब डरी हुई ये क्या योगा कर रहे हैं। बैठने का तरीका भी कैजुअल है। बैठने का तरीका योग को अपनी दिनचर्या में शामिल करती हुई आपके समक्ष चल भैया बोल। चल इनका आगे चला कर तक कुछ नहीं। आप चालान कटेगा इनका आगे। अपनी उत्कृष्ट